यहां पर आपको ताजा तरीन खबर से आगाह करें कि नवाज शरीफ को सजा होते ही मरियम नवाज ट्विटर पर मुतहर्रिक हो गई हैं। मरियम नवाज के पै दर पै 3 ट्वीट सामने आए हैं। ट्विटर पैगाम में कहा, हम सब नवाज शरीफ हैं। आज का फैसला नवाज शरीफ की अमानत, सदाकत और दयानत पर एक और मोहर है। फैसले इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगे। वक्त बदलते और हालात उलटते देर नहीं लगती है। नवाज शरीफ को सजा होते ही मरियम नवाज ट्विटर पर मुतहर्रिक हो चुकी हैं। मरियम नवाज के पै दर पै 3 ट्वीट सामने आए हैं। ट्विटर पैगाम में कहा, हम सब नवाज शरीफ हैं। आज का फैसला नवाज शरीफ की अमानत, सदाकत और दयानत पर एक और मोहर है। फैसले इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगे। वक्त बदलते और हालात उलटते देर नहीं लगती है। आपको बताएं कि मरियम नवाज के पै दर पै 3 ट्वीट सामने आए हैं। अहम बात यह है, ये सवाल हो रहा था, ये पूछा जा रहा था इस हवाले से कि कौन है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की बागडोर संभालेगा, क्योंकि मरियम नवाज मंजर पर नहीं थी। तो मरियम नवाज सजा होते ही मंजर आम पर वापस आई हैं। पै दर पै 3 ट्वीट सामने आए हैं। एक ही शख्स को 4थी बार सजा, अंधे इंतकाम की आखिरी हिचकी, मगर फतह नवाज शरीफ की। अल्लाह का शुक्र, 2.5 साल के तवील इंतकाम नुमा एहतसाब के बाद, 3 नस्लें खंगालने के बाद, 1 पाई की करप्शन, ना ही किक बैक साबित हो सकी, ना सरकारी खजाने में रत्ती भर खयानत थी।